नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर संजय कुमार। घरेलू इलाज देखिए, 100% सटीक इलाज देखिए मेरी वीडियो। नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर संजय कुमार आज आपके लिए एक नई वीडियो लेकर आया हूं। अपने चैनल के माध्यम से आपको बताने जा रहा हूं आयुर्वेदिक उपचार, घरेलू उपाय जो आप घर पर ही करेंगे और आप स्वस्थ रहेंगे। आज की जो वीडियो है, ये वीडियो है खांसी के लिए। जैसे सर्दियों में या गर्मियों में किसी भी प्रकार की खांसी, कोई भी प्रकार की आपकी खांसी हो, मैं आपको इसमें एक घरेलू इलाज बताने जा रहा हूं। कोई भी आपको मेडिकल से मेडिसिन लेने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, डॉक्टर के पास जाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी और आप घर पर ही ठीक हो जाएंगे। इसमें मैं आपको बताने जा रहा हूं घरेलू उपाय है और बिल्कुल सटीक उपाय है जो आप घर पर ही करेंगे और आप खांसी से राहत पाएंगे और खांसी आपकी ठीक हो जाएगी। इसमें आपको लेना है एक नींबू, पूरा एक नींबू लीजिए और 1.5 गिलास पानी लीजिए और आंच पर रखकर नींबू को पानी में डाल दीजिए। एक बर्तन में आप पानी ले लीजिए 1.5 गिलास और उसमें पूरा नींबू, काटना नहीं है, बिल्कुल साबुत नींबू आपको पानी में डाल देना है और उबाल आने देना है। नींबू जब गर्म हो जाए तो उसको निकाल लें, आंच से उतारकर नींबू को निकाल लें बर्तन में से और उसको बीच में से काटकर एक कांच का गिलास लें और उसमें आप नींबू को निचोड़ लें, पूरा नींबू का रस निचोड़ लें और उसमें आपको डालना है 1 औंस ग्लिसरीन और 3 औंस शहद और उसमें आप हिलाएं इसको और 1-1 चम्मच आपको सुबह, दोपहर, शाम उसमें से आपको लेना है। आपकी जो खांसी की जो समस्या है ये बिल्कुल ठीक हो जाएगी और ये गरम गरम ही लेना है आपको। जब भी आप लें दोबारा तो इसको थोड़ा गरम कर लें, चाहे इसमें आप हल्का सा 2 बूंद 3 बूंद पानी डाल लें, गुनगुना लें, ज्यादा गर्म नहीं करना है। तो आपकी जो खांसी की जो समस्या है ये बिल्कुल ठीक हो जाएगी। और जिनकी कफ ज्यादा बन रही है तो 12 ग्राम शहद आप दूध लें, आधा कप दूध लें, उसमें 3 ग्राम दूध डालें, वो 3 ग्राम शहद डालें। आधा कप दूध में 3 ग्राम शहद डालना है और ये 4 बार लेना है आपको। 12 ग्राम शहद रोज लेना है और दूध गर्म होना चाहिए। तो जब आप इसको लेंगे तो आपका जो कफ है ये ठीक होगा, लेकिन दूध जो है क्रीम वाला नहीं होना चाहिए। ये आपको किसी भी दूध वालों के यहां मिल जाएगा, जिसको बोलते हैं एसपी यानी कि सपरेटा दूध, पानी वाला दूध होता है वो। उसमें आपको ये शहद डालना है 3 ग्राम। जिनके कफ बन रहा है उनके लिए बता रहा हूं, खांसी के लिए मैंने पहले बता दिया, अब मैं कफ के लिए बता रहा हूं। जिनकी छाती में कफ जमा हुआ है और आवाज आ रही है, चाहे वो कितने भी एज के हों, 30, 35, 40, 50, 60, कितनी भी उम्र के हों, वो ले सकते हैं। नॉर्मली ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई साइड इफेक्ट नहीं है। लेकिन सपरेटा दूध होना चाहिए आधा कप और उसमें आप 3 ग्राम शहद सुबह, दोपहर, शाम और रात में 2-3 दिन ले लें, 4 दिन ले लें, कोई प्रॉब्लम नहीं है, 5 दिन भी ले सकते हैं, कोई साइड इफेक्ट नहीं है। आपकी जो कफ की समस्या है बिल्कुल ठीक हो जाएगी, जड़ से ठीक हो जाएगी, बिल्कुल जड़ से। किसी भी डॉक्टर के पास जाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, ना ही कोई आपको मेडिसिन लेने की आवश्यकता है और आप घर पर ही स्वस्थ हो जाएंगे। और इसी के साथ वीडियो में समाप्त करता हूं। अब मैं आपसे आज्ञा चाहूंगा। नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर संजय कुमार। लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और मुझे बहुत खुशी है कि मेरी वीडियो को पसंद किया गया। देश में ही नहीं, विदेशों में भी हमारे घरेलू इलाज
आयुर्वेदिक इलाज आपके लिए 100% सटीक इलाज आपके लिए दोस्तों।